इस्लाम का अर्थ है अज्ञान, इस्लाम का अर्थ है अंधेरा। गद्दार होते हैं वे, साले जिस थाली में खाते हैं उसमें छेद करते हैं। आज ये उस धर्म की लाश को अपने कंधों पर लिए हुए घूम रहे हैं, अब वो लाश बदबू कर रही है। हम लोग युद्ध को ट्रेनिंग दे रहे हैं वेपन्स को चलाने के। जिहादियों से लड़ते वक्त हम किस तरह अपना वेपन यूज करेंगे, निशाना किस तरह लेंगे, हम सब कुछ बच्चों को सिखाते हैं। Adjacent to Delhi, western Uttar Pradesh is a politically polarized, communally charged region which has seen some of the worst communal riots in the past years. This region is seeing a growing number of self-appointed Hindu vigilante groups who say that their task is to safeguard the Hindu religion from the onslaught of militant Islam. Oh, meri khabar mauj ki sunke bhai Bharat veer uthe. 60 kilometers from New Delhi, in Rodi village, Parminder Arya, who served in the army for 15 years, is now giving his brand of military training to young Hindus. ग्राम ग्राम और नगर नगर से ले भले शमशीर उठे। हमारे बच्चे जो ISIS के गुर्गे हैं, आतंकवादी हैं, उनका वध इसी तरह से करेंगे जैसे रामचंद्र जी ने रावण वेघनाथ कुंभकर्ण में करा, और उनको यहीं पर ही मार करके यहीं दफनाएंगे। इसी तरह से हमारी जो प्रक्रिया चलती रहेगी जब तक ISIS के आतंकवादियों को हम समाप्त नहीं कर लेंगे। Chetna Sharma is the zonal commissioner of the Akhand Hindustan Morcha that helps people like Arya. She is an advocate by profession, and as a part of the Morcha, she manages and organizes the training of many young Hindus. She is preparing them to fight the Islamic State. बिना लड़े survival संभव नहीं है, और लड़ने के लिए ये बहुत जरूरी है कि बच्चों को ये पता हो कि स्थिति क्या है। उनको इतिहास पढ़ने के लिए कहते हैं, उनको इतिहास समझाते हैं, उसके बाद फिर हम उनको हथियारों की ट्रेनिंग देते हैं। हम फैमिलीज में जाकर भी मोटिवेट कर रहे हैं कि अगर आप अपने बच्चों को नहीं भेजेंगे और वो शारीरिक और मानसिक रूप से इस लड़ाई के लिए तैयार नहीं होंगे तो बहुत बुरी स्थिति में मारे जाएंगे। ISIS ने जो 2020 तक का टारगेट रखा है हिंदुस्तान पे हमला करने का, यहाँ पे कब्जा करने का, हिंदुस्तान कोई रसगुल्ले की प्लेट तो है नहीं कि ISIS खा जाएगा। Regular school and college-going kids from the age of 9 to 30 gather in Arya's courtyard every evening for a two-hour training. Chetna is telling Shubhi about love jihad. Radical Hindus in western Uttar Pradesh call love jihad a conspiracy to push up the Muslim population. हमारे देश की लड़कियां जब कॉलेज जाते हैं तो वे उनके पीछे मुसलमान क्या कर रहा है लव में फंसा कर उनके साथ गुंडागर्दी कर देते हैं और मार देते हैं। In the name of love jihad, these groups have also given themselves a license to carry out moral policing. These videos are used to spread the message on social media. मुसलमान हमारे देश की लड़कियों को जिस तरीके से खराब कर रहे हैं, उनको बचाने के लिए हम उनकी रक्षा के लिए इस तलवार को चलाना सीख रहे हैं। ठीक है, अपनी बहनों की रक्षा के लिए इस तलवार को उठाना बहुत जरूरी है। अपनी बहनों के लिए तलवार को उठाना अच्छा है। News that the Islamic State plans to take over a large part of the world, including India, has given many Hindu groups a rallying point. The ISIS has released a 2020 blueprint. The terror group plans to recruit and train terrorists in Pakistan. The ISIS chief vowing war against several nations, including India, where Muslim rights, it claims, are also being suppressed. While love jihad and the threat of the Islamic State are immediate triggers, Hindu-Muslim animosity has deeper roots. सामने AK-47 है, अभी आपने मुजफ्फरनगर का दंगा देखा, वहाँ AK-47 से हिंदुओं को घेर कर मारा गया। अगर आज इनका इनके पास हथियार होगा और इनकी हथियार उठाने की क्षमता नहीं होगी, या क्षमता है और हथियार नहीं है, तो आप बताइए कि लड़ाई कैसे होगी। In the most recent communal riots in Muzaffarnagar in 2013, 60 people were killed and over 50,000 displaced.
As we make our way out of the Rori village, Chetna explains how her group reaches out to the youth. Apart from door-to-door awareness campaigns, they also aggressively use social media. हम लोग सोशल मीडिया के इस्तेमाल करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के कांटेक्ट में अभी आपको दिखाती हूँ किस तरीके के ग्रुप्स हम लोगों के पास हैं ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग व्हाट्सएप और फेसबुक वगैरह पर एक्टिव रहते हैं मेरे फ़ोन पर इस समय 100 ग्रुप है 100 ग्रुप है आपके इस फ़ोन पे तो और एक और मेरे जो मैंने अभी वीडियो दिखाया गुरु जी उनके फ़ोन पर तो लगभग मतलब एक मैसेज हम लोगों का लगभग 2.5 लाख लोगों पर पहुंच रहा है चेतनास गुरु स्वामी नरसिम्हानंद सरस्वती He is the leader of several radicalized self-appointed Hindu vigilante groups in the region. हम लोग सत्य और न्याय की लड़ाई के लिए इंटरनेट को अपना माध्यम बनाते हैं हम लोग ये चाहते हैं कि धर्म की लड़ाई में इंटरनेट को भी एक शस्त्र के रूप में प्रयोग किया जाए सही जानकारी दी जाए मैं एमटेक हूं 1995 में मैंने एमटेक किया था तो क्या मुझे नेट का यूज नहीं करना चाहिए Hindu groups in the region are increasingly taking to Facebook and WhatsApp to expand their base and broadcast their message. In Bimpetta village on the outskirts of New Delhi, young Hindu boys are being trained in wrestling and are encouraged to keep weapons. ये हमारे क्षेत्र के लड़के हैं और ये हमारा गांव बमेटा है इसमें जो लड़के ट्रेनिंग कर रहे हैं इसी तरह हमारे हर गांव में जगह जगह ट्रेनिंग सेंटर है हमने इसकी भी बच्चों को ट्रेनिंग दी है इस्लामिक जिहादियों से लड़ते वक्त हम किस तरह अपना वेपन यूज़ करेंगे निशाना किस तरह लेंगे हम सब कुछ बच्चों को सिखाते हैं जो बच्चे कम उम्र में भी असले की ट्रेनिंग ले सकते हैं अग्नि स्त्र की ट्रेनिंग ले सकते हैं उनके लिए हम उन्हें उसी सेंटर में भेजते हैं और उन्हें ट्रेनिंग देते हैं और बात रही लाइसेंस की लाइसेंस जब गृह युद्ध होगा जब IS और इस्लामिक जिहाद का अटैक होगा तो सिविल वार होगा और सिविल वार में कोई भी कानूनी क्रिया काम नहीं करती उस टाइम पे शासन प्रशासन खुद मदद करेगा Many of these boys aspire to compete at the Olympic level. But while they train here for that distant dream, they're also taught about the Islamic State and the need to be ready to fight for their religion. देश की सुरक्षा कर सके अपने परिवारों के अपनी बहन बेटियों की सुरक्षा ठीक है इतना बताना तो जो और कुछ नहीं बताना मैं बताता हूँ इस बच्चे का करा सकते हैं आप छोटे का आपका नाम क्या है गगन कितने साल के हो 15 15 साल के हो कब से सीख रहे हो ये 2 साल हो और क्यों सीख रहे हो आगे पढ़ने के लिए देश पर कोई आपदा आएगी जो तो वो तो करनी पड़ेगी कैसी आपदा जैसे कोई भी IS आतंकवादी मतलब कोई भी ऐसा वो करते हैं तो उसके लिए तो लड़ना पड़ेगा अनिल यादव इज आल्सो अ फॉलोअर ऑफ स्वामी नरसिम्हानंद सरस्वती स्वामी ऑपरेट्स फ्रॉम एन ओल्ड टेंपल इन गाजियाबाद वेयर ही इज द हेड प्रीस्ट एज यू एंटर देयर इज अ बैनर व्हिच रीड्स दैट दिस इज अ प्योर हिंदू स्पॉट एंड द एंट्री ऑफ मुस्लिम्स इज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड Swami propagates an ideology that seeks to eliminate Islam by radicalizing the youth in western Uttar Pradesh. Islam ka arth hai agyan, Islam ka arth hai andhera. Main ye chahta hu ki Bharat ki jo bhoomi hai ye yahan ke jitne bhi log hamare dharm ke log Islam mein chale gaye the wo kisi bhi tarah wapas apne dharm mein aaye. Agyan se gyan ki taraf aaye, asatya se satya ki taraf aaye, ahinsa ki taraf aaye hinsa chhodkar. वो लोगों को मारना छोड़ दें वो जिहाद करना छोड़ दें वो यहाँ हमें अच्छी तरह खुशहाल रखने वाली हमारी गौ माता को मारना छोड़कर वापस हिंदू धर्म में आए इट इज बीफ दैट हैज लेड टू अ फर्दर ब्रेक डाउन ऑफ रिलेशंस 50 ईयर ओल्ड मोहम्मद इखलाक वाज लिंच्ड इन द बिसाड़ा विलेज इन सितंबर 2015 इन दिस वेरी रीजन फॉर अलेजेडली ईटिंग बीफ ड्यूरिंग द फेस्टिवल ऑफ ईद An organization in Meerut, 60 kilometers from Delhi, is working to stop cow slaughter. They have Hindus and Muslims working under the same roof. Sandeep Pahal founded Sach to fight against love jihad and every other Hindu vigilante cause that crops up. Quran में कहा गया है कि जो गाय है, गाय भी टाट वाली, वैसी गाय नहीं, वो टाट की जो गाय का जो घी है, दूध है, वो शिफा है, वो आयु बढ़ाता है, बीमारियां खत्म करता है, ठीक? अब जब ये बात कुरान में कही गई है तो कुरान में कोई बेपढ़े लिखे तरीके से तो कही नहीं गई होगी
बहुत मुसलमान इस तरह के हैं जैसा हम जैसे हैं और भी हम जैसे भाई हैं, तो मतलब वो ये नहीं चाहते कि मतलब कोई बलवा हो, क्या कोई बबाल हो, गौ हत्या ना हो। हमारे धर्म में सुअर खाना हराम है और हिंदू धर्म में गाय खाना हराम है। अगर वो हमारे साथ में खड़े हैं तो हम कैसे उनके साथ में खड़े हो सकते हैं? जब हम गायों को बचाते हैं या गौ हत्या करने वालों से लड़ते हैं या गायों को कहीं रोकते हैं, तो हमारे जो नेता होते हैं सब लोग, MP MLA सब लोग उसमें सपोर्ट करते हैं। पुलिस से लड़ना होता है क्योंकि पुलिस कई बार हमारे ऊपर उल्टे मुकदमे कर देती है। While Vishal says that the ruling party in the country, the Bharatiya Janata Party, is sympathetic to their cause, most such Hindu groups are unhappy with the BJP and its ideological fountainhead, the Rashtriya Swayamsevak Sangh. They say they get no political support or funding. Back in Ghaziabad, Swami Narasimhanand Saraswati in fact asserts that they don't need political blessings. Instead, it is the political parties that need their ground support. जैसे इस्लाम को दुनिया के कम 60 देश बैक करते हैं, उसी तरह से हमें क्यों नहीं होनी चाहिए? उन्हें हमारे समर्थन की जरूरत पड़ती है। वो हमें क्या समर्थन देंगे? उनकी ताकत नहीं कि हमें समर्थन दे, हम उनको समर्थन करते हैं। अभी चुनाव आएगा, जो भी चुनाव आएगा सब लोग हमारे पैरों में आएंगे, तो हमें उनके समर्थन की जरूरत नहीं, उन्हें हमारे समर्थन की जरूरत है।